दोस्तों ये आदमी भागता हुआ आता है और इस स्टेचू की तरह ही उसके पास में खड़ा हो जाता है। जब एक पुलिस वाला उसे ढूंढता हुआ यहाँ पहुँचता है, वो दरवाजा खोलकर अपना चश्मा उस खड़े आदमी के चश्मे से बदलने लगता है। फिर वो खड़े स्टेचू की तरफ देखता है और उसके पास जाकर उसका चश्मा पहनकर वहाँ से जाने लगता है कि तभी वह कुछ सोचकर स्टेचू की तरह खड़े उस आदमी को चेक करने लगता है। फिर वह उस आदमी के नकली बालों को उठाता है। तब उसको कुछ शक होता है और उसकी खोपड़ी पर हाथ लगाता है। तब वह पुलिस वाला जान जाता है कि ये स्टेचू नहीं बल्कि वही चोर है जिसका वह पीछा कर रहा है। तब वह उस चोर को पकड़ लेता है और वहाँ से ले जाता है।